दोस्तों तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे जेडोपैरा कोल्ड टैबलेट के बारे में। इसके अंदर हमारे पास कंटेंट देखने को मिलता है पैरासीटामोल, फिनाइनएफ्रिन, डाइफेनहाइड्रामीन और साथ में कैफीन देखने को मिलता है। अगर हम बात करते हैं इसकी यूज़ की तो बेसिकली इसको हम यूज़ कर सकते हैं अगर किसी को जुकाम है, बुखार है, छींकें आ रही हैं तो इसकी इसमें यूज़ कर सकते हैं। इसका रिज़ल्ट काफ़ी बेहतरीन है, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर हम बात करते हैं डोज़ की तो डोज़ हम ट्वाइस अ डे ले सकते हैं, बट बिफोर टेकिंग एनी मेडिसिन कंसल्ट योर डॉक्टर फर्स्ट।